उस लड़की ने अचानक मेरा हेलमेट खींचकर उतार दिया और उसी पल मैं ऑक्सीजन की कमी से लगभग मरने वाला था। लेकिन मैंने जल्दी से खुद को शांत होने पर मजबूर किया। उसने अपने हाथ फैलाए और उन्हें आसमान की ओर उठा दिया। तभी मुझे एहसास हुआ कि उसके पास एक खास शक्ति थी, वह ऑक्सीजन बना सकती थी। अगली सुबह मैं उसके लिए एक पका हुआ आम लेकर गया। मैंने ध्यान से उसे छील कर दिखाया कि उसे कैसे खाना है। उसने सावधानी से एक और लिया और मेरी हैरानी की बात यह थी कि उसे उसका स्वाद पसंद आ गया। अगले कुछ दिनों में हम धीरे धीरे एक दूसरे को बेहतर तरीके से जानने लगे। हमने साथ में टूटते तारे देखे, हमने साथ में सूर्योदय देखा और देखते ही देखते हमें एक दूसरे से प्यार हो गया। आखिरकार हमारे अपने बच्चे हुए, एक लाल बालों वाली बेटी जो बिल्कुल उसकी तरह दिखती थी और एक काले बालों वाली बेटी जो बिल्कुल मेरी तरह दिखती थी। हम चारों ने एक परिवार की तरह बहुत सुंदर समय साथ बिताया। लेकिन अच्छे दिन ज्यादा समय तक नहीं टिके क्योंकि वह पूरे समय पृथ्वी के लिए ऑक्सीजन बना रही थी। उसने अपनी बहुत ज्यादा ऊर्जा खर्च कर दी थी। उसके हाथों पर काले धब्बे दिखने लगे और उसका शरीर तेजी से बूढ़ा होने लगा। जब हमारी बेटी उसके लिए उसका पसंदीदा आम लेकर आई तब वह कुछ भी खा नहीं सकी। मैंने अपनी बीमार पत्नी की तरफ देखा लेकिन मैं अपना चेहरा दूसरी ओर मोड़ गया क्योंकि मैं उसका सामना नहीं कर पा रहा था। जल्द ही पूरा ग्रह अपना रंग और जीवन खोने लगा। जब आखिरी पत्ता भी गिर गया, वह चमकती हुई तारों की धूल में बदल गई और उसके बनाए हुए हवा को भी मैं हमेशा के लिए खो बैठा। मुझे सांस लेने में तकलीफ होने लगी और धीरे धीरे मेरी आंखें बंद हो गई। मुझे नहीं पता कितना समय बीत गया। फिर धीरे धीरे मुझे होश आने लगा। जब मैंने नीचे देखा तो मेरी दोनों बेटियां मुझसे टिक कर बैठी थी। उन्होंने अपनी मां की खास शक्ति विरासत में पाई थी और उनके बाल जीवन देने वाली ऊर्जा से चमक रहे थे जो सब कुछ जीवित रखे हुए थी। कुछ ही समय में महान पेड़ पर फिर से नई कलियां उगाई और पूरा ग्रह दोबारा जीवित हो गया। कहानी के अंत में एक कुत्ते के भौंकने की आवाज से मेरी नींद खुल गई। एक और अंतरिक्ष यान इस छोटे से क्षुद्र ग्रह पर उतर चुका था। मैं दौड़कर वहां पहुंचा और रुक गया। मैं सामने देखकर स्तब्ध रह गया और धीरे धीरे मेरा चेहरा लाल हो गया और मेरे होंठों पर हल्की सी मुस्कान फैल